नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है बुकवर्म्स ऑफ एसएससी चैनल पे। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लाए हैं। जी हाँ, रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसीज अनाउंस हो चुकी है। ऑफिशियल साइट के ऊपर इसका अभी तक अपडेट नहीं आया है, लेकिन आने वाले कुछ दिनों के अंदर इसका अपडेट आपको दिखाई देगा ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी। अभी बात करते हैं वैकेंसीज की, तो 62,907 पोस्टों के लिए ये रिक्रूटमेंट ऑर्गेनाइज हो रहा है। और सबसे पहले हम आपके लिए लाए हैं ये वैकेंसी की डिटेल्स। तो स्टूडेंट्स, चलिए जान लेते हैं क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस रिक्रूटमेंट के। सो स्टूडेंट्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ताकि और स्टूडेंट्स तक भी ये बात पहुंच सके। और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, और बुक्स के लिए भी मैंने लिंक डाल दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, बात करते हैं ग्रुप डी वैकेंसीज की। सबसे पहले स्टूडेंट्स, पोस्टों की बात करें तो पोस्ट यहाँ पर इंक्लूडेड है ट्रैकमैन, मेंटेनर, ट्रैकमैन, गेटमैन, उसके बाद पॉइंट्समैन, हेल्पर इन इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट, और पोर्टर। तो स्टूडेंट्स, ये जो पोस्टें हैं ये सारी हैं ग्रुप 4 की पोस्टें, ग्रेड 4 में आती हैं। ये रेलवे के अंदर सबसे जो लोएस्ट ऑर्डर की पोस्टें हैं, ये वो सारी पोस्टें हैं ग्रेड 4 के लिए। ये एग्जाम कंडक्ट हो रहा है क्योंकि ग्रुप बी की वैकेंसी है। तो स्टूडेंट्स, ये सारी पोस्टें इसमें इंक्लूडेड है। बात करते हैं अगर एज क्राइटेरिया की इस बार के रिक्रूटमेंट में, सो बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम थी क्योंकि एज 28 साल रखी गई थी जो अभी एएलपी का रिक्रूटमेंट निकला है। लेकिन यहाँ पर एक आपके लिए खुशखबरी है, क्योंकि जिनकी एज 28 से ज्यादा है वो एएलपी में अप्लाई नहीं कर सकते। लेकिन जो इस रिक्रूटमेंट के अंदर पोस्ट रखी गई है वो, सो स्टूडेंट्स, एज कैलकुलेशन जो होगी वो 1 जुलाई 2018 से होगी। और जो मिनिमम एज तो 18 ही है, लेकिन मैक्सिमम एज यहाँ पर 31 ईयर रखी गई है। तो उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो कि 29, 30 और 31 ईयर्स के बीच में एज आती है जिनकी, और वो एएलपी के लिए अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है ग्रुप डी वैकेंसीज में जॉब पाने की। बात करते हैं नोटिफिकेशन के और डिटेल्स की। सो स्टूडेंट्स, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कुछ इस प्रकार है। 10th पास, या फिर आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए, या फिर 10th प्लस नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। स्टूडेंट्स, अभी हमारे पास पोस्टों के अकॉर्डिंग एलिजिबिलिटी कंडीशन की डिटेल्स नहीं है, सिर्फ हमारे पास ओवरऑल डिटेल्स हैं कि किसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। जब हमारे पास डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो हम पूरी तरीके से डिस्कस करेंगे कि किस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं और क्या कोर्स किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, बने रहिए हमारे चैनल के साथ। अब आगे बात करते हैं इस वीडियो के अंदर कुछ और इन्फॉर्मेशन की, इस नोटिफिकेशन की। तो स्टूडेंट्स, पे स्केल जो रखा गया है वो है इसका 18,000 प्लस अलाउंसेस। 18,000 तो आपकी जो पे होगी वो होगी इस पोस्ट के लिए, और आपके जो अलाउंसेस होंगे वो एडिशनल ऐड होंगे। वहीं एग्जामिनेशन फीस की बात करूं स्टूडेंट्स, तो जनरल और ओबीसी के लिए 500 रुपीज फीस रखी गई है, और एससी एसटी, एक्स सर्विसमैन, पीडब्ल्यूडी और फीमेल्स के लिए रखी गई है 250 रुपीज। और ये 250 रुपीज रिफंडेबल होंगे। स्टूडेंट्स, इस बार के एग्जाम्स के अंदर रेलवे में फीस का इंक्रीमेंट देखा गया है, और यही फीस अब मैक्सिमम हर एक एग्जाम के अंदर ली जाएगी। अगर बात करते हैं रेलवेज की, तो 500 कर दी गई है जनरल और ओबीसी के लिए, और फीमेल, एससी एसटी और एक्स सर्विसमैन, पीडब्ल्यूडी के लिए है 250 रुपीज। सो स्टूडेंट्स, अब देख लेते हैं यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है जो 10 से लेके 16 फरवरी के एम्प्लॉयमेंट न्यूज में आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 62,907 वैकेंसीज के लिए ये रिक्रूटमेंट नोटिस जारी किया गया है। एज क्राइटेरिया भी यहाँ पर इंक्लूडेड है जो कि है 18 से लेकर 31 साल तक, यहाँ आप देख सकते हैं। और यहाँ पर अपर लेज और लोअर लेज लिमिट लिखी हुई है। इसके साथ साथ पे स्केल देखिए स्टूडेंट्स, 18,000 जो 7th सीपीसी पे मैट्रिक्स है उसके अकॉर्डिंग है, और अलायंस आपके एडिशनल ऐड होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन 10th प्लस प्लस आईटीआई, और उसके साथ साथ आपके पास अगर किसी सर्टिफिकेशन है नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेशन का, तो वो भी यहाँ पर यूज करा जा सकता है। इसके साथ साथ यहाँ सेकंड क्वालिफिकेशन भी आप देख सकते हैं 10th पास प्लस नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो 10th यहाँ पर लिखा हुआ है ये और में लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि 10th, जिन्होंने सिर्फ 10th भी कर रखी है वो भी कुछ पोस्टों के लिए आप यहाँ पर एप्लीकेबल होंगे और वो अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन फीस 500 रुपीज रखी गई है और 250 रुपीज रखी गई है अदर कैटेगरीज के लिए। यहाँ पर स्टूडेंट डेट के लिए जो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का लिख रखा है वो 10 फरवरी से लिखा हुआ है। तो रिसेंटली 2-3 दिन के अंदर ये नोटिफिकेशन आ सकता है। 10 फरवरी से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, और जो लास्ट डेट रखी गई है वो रखी गई है 12 मार्च 2018।
तो टोटल एक मंथ का आपके पास टाइम दिया गया है 10 फरवरी से लेके 12 मार्च तक। लास्ट डेट ऑफ पेमेंट जो रखी गई है वो 12 मार्च ही है स्टूडेंट्स, तब तक आपको ये पेमेंट करना है। और यहाँ पर जो है डिफरेंट वेबसाइट्स दे रखी हैं जहां पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये डिफरेंट आरआरबीज के एड्रेसेस हैं। सो स्टूडेंट्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो, और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। गुड बाय एंड बेस्ट ऑफ लक।